मशरिक पंजाब में सैलाबी पानी घुटने लगा है, जिसकी वजह से लाखों लोग अपने घरों को वापस जा रहे हैं। मुजाहरा गांव, लकी मुरव्वत, बहावलपुर और बहावल नगर जैसे इजला सबसे ज्यादा मुतासिर हैं। फसलें और घर तबाह हो चुके हैं। मुल्तान के करीब इमदादी कुश्ती, जो सैलाब ज़दगान को निकाल रही थी, तेज धारों और हुआ की वजह से उलट गई। इस हादसे में 9 लोग, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं, अपनी जान गंवा बैठे। हुक्काम ने मजीद इमदाद और सर्च ऑपरेशन तेज कर दिए हैं।